हे, वाह, हमारे पास कितने सारे व्हीकल्स हैं। ट्रैक्टर, कार, और ये देखिए, ओह, हमारे पास एक प्लेन भी है और ये उड़ता भी है। देखते हैं। ओह, ये तो ऐसे चलता है। ओह वाह, अब इसको हम यहाँ भेज देते हैं। जाओ। अब इनमें से किसकी बारी आती है, बताओ। इसमें से कौन सा टॉयज चलाएं? हम चलाते हैं ई रिक्शा। ओके, ये जा रहा है। ओह, और ये भी रोड पर आ गया। ठीक है, बाय बाय। ओह, और अब लेकर जाते हैं ट्रैक्टर। ओ भी रेड ट्रैक्टर। हेलो रेड ट्रैक्टर, कैसे हो? मैं ठीक हूँ। ओके, अब ये जा रहा है अपने घर। ओह वाह, अब इसमें से क्या लेकर जाएं? ओह देखो, यहाँ पर कुछ है। देखते हैं। ओह, ये क्या है? निकालो निकालो। ओह वाह, ये तो एक छोटा सा हेलीकॉप्टर है। क्या ये चलता है? ओह, ये तो उड़ रहा है। और ये गया। वाह, अब हम ये रेड ट्रैक्टर लेकर जाते हैं। ओके, अब ये रोड पर चल रहा है और ये जा रहा है। और ये देखिए, छोटा सा ग्रीन ट्रैक्टर, और इसके पीछे एक बग्गी है। इसमें क्या जाता है? पता नहीं, लेकिन इसे अब जाना है। क्यों? ठीक है, बाय। हे, ये ट्रैक्टर Wow. कैसा है? इसमें लकड़ी लगी हुई है। चलो इसको भी लेकर जाते हैं। ओह, ये कौन है? ये तो हल्क भाई आ गए। ओह हल्क भाई, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैं यहाँ पर पीटने आया हूँ। पर ये तो आपको कुछ नहीं कह रहे। यहाँ पर क्यों आए हो? मैं इन्हें सबको पीटने आया हूँ। मैं हूँ हल्क, हल्क स्मैश, हल्क स्मैश। अब इस हल्क भाई को हटाएगा कौन? ये तो बहुत गुस्से में है। ओह, ये कौन आया है? आयरन मैन। लगता है अब ये हल्क को पीटेंगे। हल्क, तुम अब यहाँ से जाओ। इनको तंग मत करो, समझे? मैं नहीं जाऊँगा, मैं यहीं रहूँगा, समझे? नहीं, तुम्हें यहाँ से जाना होगा। इन्हें परेशान मत करो, वरना मैं तुम्हें पीटूँगा। पीट कर दिखाओ मुझे। ये लो। देखो, जाओ यहाँ से, अभी के अभी। ठीक है, मैं जा रहा हूँ। सॉरी। वाह वाह, हल्क तो गया। अब हम आराम से जा सकते हैं। ठीक है, अब ये अपने घर जा रहा है। बाय। ओह वाह, ये देखिए, ये कार हमारी चलती भी है। ओह, यहाँ पर क्या है? श्श, अब हमें यहाँ कुछ देखना होगा। देखते हैं। ओह, ये क्या है? ओह वाह, ये है एक बाइक। बाइक किसकी है और यहाँ क्या कर रही है? इसे को तो हमें टॉक करके ले जाना पड़ेगा। ओके, ये Wow. देखिए, ये लेकर जाएगा उस बाइक को। चलो चलते हैं। और ये पहुंच गए हम यहाँ। अब इस बाइक को उठाकर इस पर रखते हैं। ये बाइक इस पर आ गई। अब हम इस बाइक को लेकर जाते हैं सर्विस पर। ये वाह, बाय। ओह, ये क्या? इस ट्रक का तो रास्ता रुक गया है। किसी ने रास्ते में ईंट रख दी है। हमें इनकी मदद करनी होगी। हेलो, आपको उस ट्रक की मदद करनी होगी। ठीक है, मैं जाता हूँ। ये उस ट्रक की मदद करने जा रहे हैं। हेलो ट्रैक्टर, मैं तुम्हारी मदद करने आया हूँ। मैं अभी इन ईंट को यहाँ से हटा देता हूँ। देखो,
मैं सारी हटा दी। थैंक यू, आपने मेरी मदद की। अब मैं चलता हूँ। ओके, मैं इनको सबको एक जगह कर देता हूँ ताकि किसी और को परेशानी ना हो। अब मैं चलता हूँ। ओह, ये ई रिक्शा कहाँ जा रहा है? हेल्प मी। ओह, ये भाई साहब कौन है? मेरी मदद का चाहिए, मुझे मदद चाहिए। ओके, ई रिक्शे वाले, इनको इनकी मंजिल तक पहुंचा दो। ओके, चलो अब तुम इसमें बैठ जाओ। अब हम चलते हैं तुम्हारे घर। ओ ओ ओ ओ ओ ओह, यहाँ कुछ है। ये क्या है? अभी चेक करते हैं। ओह, ये तो एक टायर है। ओह ओह, ये तो एक ऑरेंज ट्रैक्टर है। मिनी ट्रैक्टर। एक काम करते हैं, ई रिक्शा के ऊपर बिठा देते हैं इसको। ये भी घर चला जाएगा। चलो ई रिक्शा। ओह, ये तो फिर से गिर गए। अब की बार इन्हें ऐसे रख लेते हैं। ठीक है, इन्हें इनकी मंजिल तक पहुंचा दो। ठीक है, मैं जाता हूँ। और ये अपनी मंजिल तक। अरे हल्क भाई, आपको क्या हुआ? मुझे आयरन मैन ने बहुत पीटा। मुझे अपने घर जाना है। प्लीज़ मुझे अपने घर तक पहुंचवा दो। ओके, हम तुम्हारी मदद करते हैं। अभी किसी व्हीकल को बुलाते हैं। ओह, ये इतना सा ट्रैक्टर, ये कहाँ जा रहा है? हेलो हल्क भाई, मैं तुम्हारी मदद करने आया हूँ। ओह, ये तो बहुत छोटा ट्रैक्टर है, मैं इस पर कैसे जाऊँगा? ये तो पूरा दब गया। ओ ओ ओ ओह, मेरी हड्डी टूट गई। ओहो, ये इतना छोटा सा ट्रैक्टर हल्क को कैसे लेकर जाएगा? हमें कोई बड़ा ट्रैक्टर लाना होगा। ओह, तुम जाओ यहाँ से। लगता है इस ट्रैक्टर में हल्क आ जाएगा। अब हम जाते हैं हल्क भाई को लेने। चलो हल्क भाई, मैं तुम्हारे घर तक छोड़ देता हूँ। ओह, मैं इसमें आ भी जाऊँगा या नहीं, कोशिश करते हैं। ओ ओके। ओ ओ ओ मैं इस पर बैठ गया हूँ। चलो अब मुझे मेरे घर लेकर चलो। ओ भाई, हल्क तो इस पर फिट हो गए। चलो जल्दी। ओ, इन्हें तो घर जाना है। जाओ। वाह, ये देखो, हमारे पास है दो ग्रीन ट्रैक्टर। ये जुड़वा ट्रैक्टर है। एक के पास है लकड़ी और एक के पास है खाली बॉक्स। इसमें क्या जाता है पता नहीं। ओह, ये अपने काम पर जा रहे हैं। ओह, इसकी ट्रॉली हमसे गिर गई। अब इनकी फिक्स कर देते हैं। चलो पीछे आओ, पीछे पीछे पीछे। ओह, अभी फिक्स हो गई। अब ये जा रहा है। अब ये भाई साहब, आपको कहाँ जाना है? मुझे अपना काम पे जाना है। ओके, तो जाओ।